भोसड़ी के खूब मौज कर रहे थे ना। हमारे साथ सिर्फ यही घर था, वो भी पलट गया। हमको हेल्प करो। माय हाउस। हेलो हल्क, हमारा घर पलट गया। दूसरा घर बनाने के लिए जल्दी सामान लेकर आओ।
A few moments later. Help me! Help me! बाबूजी नया घर का कंस्ट्रक्शन करो ना। हाँ ठीक है हम कल करूँगा। Hello! Okay.
है